असल बात यह है कि दवाई सेफ का जो तस्वर तो है होम्योपैथिक का ये दुरुस्त नहीं है उन मानों में जिन मानों में आमतौर तो पर समझते हैं जो मर्जी देते जाओ सब कुछ ठीक ठाक है ये गलत बात है अगर किसी दवाई का असर है तो वो गलत हाथों में सेफ नहीं हो सकती ऐसी बात है जैसे मोटर आजकल कहते हैं बहुत सेफ़ निकलाई हैं मोटरें हर किस्म की एहतियाती तदावीर हैं मगर यह मतलब तो नहीं कि किसी बेवकूफ़ के सपूद कर दो वो तो टकरे मारता फिर और कहें मोटर सेफ थी फिर नुकसान हो गया सेफ़ का मतलब यह है अगर उसको सही इस्तेमाल करोगे तो उसके कोई बद असर जाहिर नहीं होंगे इन मानों में जब होम्योपैथ होम्योपैथी को सेफ कहते हैं तो उनके जहन में बाद एलोपैथिक दवाएं हैं जो महफूज हाथों में होते हुए भी नुकसान पहुंचा जाती हैं मसला स्प्रीन की मैंने मिसाल दी थी जब सर दर्द बढ़ती जाए या किसी और उज में ऐसी तकलीफ हो कि डॉक्टर मजबूर हों होंपरिन देने पर तो जब वो ज़्यादा देते हैं तो जानते हैं कि उसके बद असर बाज म्यूकस मेम्बरेंस पर मैदे की झिल्ली पर भी गुर्दे की झिल्ली पर भी दिल की झिल्ली पर भी मनफी पढ़ते हैं और बढ़ने शुरू हो जाते हैं यहाँ तक कि फिर उनके इलाज के लिए भी ज़रूरत पेश आ जाती है ये मुराद है अनसेफ से होम्योपैथिक इस्तेमाल में कि ख़वा मालिज कितना ही समझदार क्यों न हो कितना ही मजमून से वाकिफ क्यों न हो वो जब एलोपैथिक दवाएं इस्तेमाल करता है तो उसकी मजबूरी है कि बातों में एक मर्ज़ को दूर करते हुए दूसरी मर्जें पैदा कर देता है होम्योपैथिक में जो सेफ्टी का मैार है यानी महफूज होने का उसका बहुत गहरा ताल्लुक़ डॉक्टर से है लेकिन डॉक्टर अगर सही तशीस करता है तो उस दवा से खाओ कितनी भी इस्तेमाल की जाए कोई नुकसान नहीं है फिर एक और बहुत अहम बात है पोटेंसी का इस्तेमाल पोटेंसी का इस्तेमाल और कितनी देर में कोई दवा दोहरानी है इस सिलसिले में एक बात याद रखें कि होम्योपैथिक प्रूविंग का मतलब ये होता है प्रूविंग कहते हैं वो तरीक जिससे होम्योपैथिक दवाओं के असर मरतब किए गए हैं ये एक तरीक तो है लंबा तजर्बा जो इंसानी तजर्बा हजारों साल पे फैला पड़ा है उसमें बाज जहरों से इंसान को बारहा वास्ते पड़े हैं और तमाम तबकी कुतुब में या बड़ी कुतुब में उनका जिक्र मिलता है कि इन दवाओं के ये बद असरत हैं उनसे से होम्योपैथ्स ने एक उन दवाओं का तारफ तैयार किया कि ये दवाएं जब खाई जाएं तो उसके ये बद असरत होते हैं तो कुछ तो प्रूविंग इस तरह हो गई कि जो ख़ुद ब खुद होने वाले तारीखी तजारे जो डॉक्टरों को हुए या दूसरों को हुए उन्होंने अपने ज़िक्रों में किताबों में महफूज कर दिए उनसे होम्योपैथ ने स्टडी करके हर जहर का एक तारफ अलग लिख लिया लेकिन इस तरीक पर बहुत गहरी तफसील से उन दवाओं के बारीक असरात का इलम नहीं हो सकता डॉक्टर कैंट ने न डॉक्टर कैंट नहीं डॉ ने जो होम्योपैथी के मौजूद हैं उन्होंने एक और बात यह दरियाफ्त की कि वो जहर जो थोड़ी मकदार में भी इंसान को दिए जाए वो अगर एक दफ़ा देने पर असरअंदाज ना हो तो थोड़ी मकदार में बार बार दिए जाए तो उनका असर ज़ाहिर हो जाता है इस इल्म से उन्होंने फिर प्रूविंग का एक नया तरीक़ ईद किया रूविंग कहते हैं होम्योपैथिक दवा बनने से पहले बाज जहरों को जिनके मतलब मशहूर है कि ख़तरनाक हैं या इस्तेमाल में भी आए हैं लेकिन तफसील मालूम नहीं कि हर उजर पर क्या असर पड़ता है जहन पर क्या असर पड़ता है उन्होंने उनको होम्योपैथिक तरीक पर बैल्यूट कर लिया यानी उसका हल्का बहुत ही कमज़ोर महलूल तैयार कर लिया पोटेंटाइज करने के बाद अभी छोटी पोटेंसी थी तो उन्होंने अपने ऊपर उसको इस्तेमाल करना शुरू किया बार बार खाने लगे तो एक दफ़ा जब खाया जाए ऐसा जहर तो रोगाम्बल दिखाता है और उसके बरक्स जिसम को तैयार करता है उसके खिलाफ हमले पर लेकिन हनुमान के मुशाहे में ये बात आई कि अगर बार बार थोड़े वफ़ में से वो चोटें मारी जाए तो जिसम उससे कमज़ोर होने के बावजूद उससे मकलूब हो जाता है और उसकी से जाहिर करता है मगर इतनी ख़तरनाक हद तक तक नहीं कि जैसे असल जहर बड़ी मकदार में दे दिया गया हो इसलिए इलामतें मालूम हो जाएंगी लेकिन जिसम को कोई गहरा खतरा नहीं होगा स्वाहस इसके कि हद से ज़्यादा कोई आदमी ये काम करता चला जाए तो इस तरीक़ पर उन्होंने भी और उनके शागिर्दों ने भी जो दिन ब दिन उनके साथ बढ़ते चले जा रहे थे कसरत से अपनी कुर्बानी पेश की और बेशुमार जहर ऐसे हैं जो आज होम्योपैथी किताबों में दवाओं के तौर पर मिलते हैं जो जिनका उनकी कुर्बानियों से ताल्लुक़ है उन्होंने बहुत ही खफीफ मदार में उनको बार बार खाया और फिर उनको जहनी तौर पर हनमन ने तैयार कर दिया था कि किन किन बातों का तुमने ख्याल करना है मसला सबसे ज़्यादा अहमियत होम्योपैथिक तश्स में जहनी इलामतों को दी जाती है और जहनी इलामतों से मुराद ब्रेन की इलामतें नहीं बल्कि रूह के अहसास जिनके हम रूह के अहसास कह सकते हैं लेकिन आम उर्फ आम में जहनी इलामतें कहते हैं हनुमान के नजदीक सबसे ज़्यादा अहमियत मरीज़ की तशीस में जहनी इलामतों की है अगर जिसमानी अलामतें जहनी इलामतों के मुताबिक इस तरह हो जाए कि किसी एक जहर में वही जहनीतें पैदा हों जो जिसमानी अलामतें पैदा होती हैं तो फिर बेफिक्र बेतकल्फ़ होकर आप होम्योपैथिक में वो दवा उसको दें और गैरमूली तौर पर उसका जल्दी असर पड़ेगा और मुकम्मल शफा एक ही दवा से हो सकती है